हमारे पास हेयर ड्रायर है। इसका मसला ये है कि ये ऑन नहीं हो रहा। इसको एक दफ़ा हम सीरीज़ पे लगा के चेक करते हैं कि क्या वजह है। आपने पहले सीरीज़ में ही इसको ऑन करना है ताकि कोई शॉर्ट सर्किट हो भी तो कोई मसला वगैरह ना बने। ये देखें, ये बिल्कुल कोई लाइट वगैरह शो नहीं कर रहा, ना ही ऑन हो रहा है। अब हम इसको खोलते हैं, फिर चेक करते हैं इसका कि क्या मसला है। सबसे पहले आपने सीरीज़ में वायर को चेक करना है। ये देखें, हमारी एक वायर काम नहीं कर रही और दूसरा पार्ट वायर का काम कर रहा है। इसका मतलब है हमारी तार में प्रॉब्लम है। हम तार को चेक करते हैं। ये देखेंगे, हमारी तार यहाँ से ब्लास्ट हुई है। ये अब हम इस जोड़ को रिन्यू करेंगे, इसके साथ दोबारा जोड़ लगाते हैं। ये वाली जगह पे इसको जोड़
इसको आपने यूँ करके एक कट के अंदर बिठाएं ये, और आपने स्विचेस यूँ लगा देनी है। इसके बाद हमारा ये तारों वाला कट है, हमें सारी तारें तरतीब से करनी है आउट, ताकि हमारी बंद करते वक्त हमारी तारों को कोई नुकसान ना पहुंचे। साफ करके हमें लगाना है ऐसे। अब हम इसको सीरीज में लगा के चेक करते हैं। हम इसको लगाएंगे डायरेक्ट। हवा वगैरह के लिए, और ये हमारे हीटर का बटन है। यहाँ पे हीटर